हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम सेम थ्री का जो कॉस्ट अकाउंटिंग है उसमें चैप्टर नंबर फाइव जो है प्रोसेस कॉस्टिंग ना हिसाब उसमें मैं आज आप लोगों थर्टी फोर नंबर का सम्स ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को ऐसा बोला गया है कि थ्री प्रोडक्ट ए बी एन सी आर ऑप्टेन ड्यूरिंग द प्रोसेस प्रोसेस प्रोडक्शन इन द फैक्ट्री द ज्वाइंट कॉस्ट ऑफ देयर थ्री प्रोडक्ट इज रूपीज सिक्सटीन लैक ફોલો ફર્ધર ઇન્ફોર્મેશન્સ ઇઝ અવેલેબલ એટલે કે ગુજરાતીમાં એવી રીતનું આપેલું છે કે આ એક ફેક્ટરીમાં ઉત્પાદન દરમિયાન અબ અને ક નામની ત્રણ સંયુક્ત પેદાશ છે અને આ ત્રણેય ત્રણેય અંગે સંયુક્ત ખર્ચ સોળ હજાર થયો છે અને આ ત્રણેયની માહિતી નીચે મુજબ આપેલી છે ઠીક આપનો આપણો લોકો એડિશન ઇન્ફોર્મેશન દી ગઈ ક્યાં ક્યાં દી ગઈ તો પ્રોડક્શન પ્રોડક્ટ એ બી એસ એન સી હે और यहाँ पे क्या यूनिट्स प्रोड्यूसरातीमो और यहाँ पे उसकी सेल वेल्यू दी गई है ठीक है कि वेचाण नूल्य अपेलू है क्या लिखा है आफ्टर फर्दर प्रोसेसिंग एट्ल के अलग प्रक्रिया पची है उसके बाद यहाँ पे टोटल कॉस्ट ऑफ सेपरेट प्रोसेस दिया गया के अलग प्रक्रिया कुल खर्चाओं देन ला लास्ट में यहाँ पे आप लोग को क्या बोला गया तो फर्स्ट है अप्रो अपोशन ध जॉइंट कॉस्ट ओवर ओवर थ्री प्रोडक्ट ऑन द बेसिस ऑफ रिलेवेंट सेल्स्यू मैं प्रोसेसिंग गुजराती महत्ति पर अलग खर्चा करेचाण मूल्य प्रमाण संयुक्त खर्चा फाड़वी करो ठीक है तो इसका यहाँ पे आप लोगों को स्टेटमेंट ड्रॉ करना है वो किस तरह से हो जाएगा ये वन बाय वन मैं बोलती जाऊंगी और आप लोगों को करवाती जाऊंगी ठीक है तो फर्स्ट यहाँ पे आप लोगों को कैलकुलेट करना होगा और ऊपर इन डिटेल में लिख देना है कि क्या आप लोग यहाँ पे प्रोसेस की जो पे जो पे स्टेटमेंट प्रिपेयर किया है वो किसका ठीक है थीके? तो फर्स्ट नंबर का जो ऑफ़ अपोश्म, जॉइंट ओवर थ्री प्रोडक्ट्स वो वाला है ठीक है एटले पेलूज अत्य मैं कीधुपर की महत्ति पर अलग खर्चा, खर्चा उन्हें, उन्हें कर वेच मूल्य प्रमाण संयुक्त खर्चाओं फाड़नी करतु पत्रक ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को लिखता है लिखना है देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेल्स दिया गया है ठीक तो तो है? है और यहाँ पे उसकी सेल वैल्यू फिफ्टी है ठीक है तो ये ए का कितना हो जाएगा तो ब्रेकेट में आप लोगों को लिखना होगा सिक्सटी थाउजेंड इंटू फिफ्टी यानी कि थर्टी लेख आप लोगों को मिल जाएगा ठीक है देन उसके बाद आगे यहाँ पे आप लोगों को क्या दिया गया है तो उज रुपीज को, को, तो क्या लिखेंगे इस तरह से यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को सेल्स दिखा देना है ठीक है देन उसके बाद सी में यहाँ पे यूनिट्स प्रोड्यूस कितने फिफ्टी थाउजेंड तो फिफ्टी थाउजेंड इंटू फोर्टी रुपीज तो यहाँ पे आप लोगों को ट्वेंटी लेख का अमाउंट मिलेगा ठीक है ये हो जाएगा प्रोडक्ट सी का सेल्स उसके बाद यहाँ पे इन तीनों का टोटल कितना हो जाएगा तो सिक्सटी था सिक्सटी लैख हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे इस तरह से हम लोग लिख देंगे देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेपरेट प्रोसेस के कॉस्ट दिया गया है एटले की गुजराती माथ हसे के अलग प्रक्रिया न कुल खर्च आप ठीक थी, है तो वो इसमें से आप लोगों को लेस करना होता है जब भी इस तरह का स्टेटमेंट आप लोग बनाते हैं तब तो यहाँ पे आप लोगों को लेस करना होगा एक्सपेंसिस और एक के आप लोगों को टेन लैख दिए गए हैं ये लेस करना इसलिए मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख रही हूँ और बी का है टू लेख फिफ्टी थाउजेंड उसके बाद सी का है सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड ठीक है यानी कि टोटल हो जाएगा ट्वेंटी लेख और वो आप लोगों को इसमें से लेस करना होगा तो फाइनल आप लोगों का आंसर क्या मिलेगा यहाँ पे आएगा ट्वेंटी लैख टेन लैख माइनस टू लैख फिफ्टी थाउजेंड यानी कि सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड मिल जाएगा देन यहाँ पे ट्वेंटी लैख माइनस करना है सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड तो आप लोगों को ट्वेल्व लैख फिफ्टी थाउजेंड मिल जाएगा और यहाँ पे आएगा फोर्टी लैख ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा देन उसके बाद इसमें से लेस करना होगा ज्वाइंट एक्सपेंसिस गुजराती में था तो संयुक्त खर्चा ठीक तो है तो जॉइंट एक्सपेंसिस आप लोगों को कितने दिए गए हैं तो ऊपर डायरेक्टली दिया गया है कि सिक्सटीन लैख का हमारा एक्सपेंस है ज्वाइंट एक्सपेंस और उसको किस रेशियो में यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करना है तो लास्ट में जो हम लोगों ने अमाउंट निकाली ट्वेंटी लैख सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड ट्वेल्व लैख फिफ्टी थाउजेंड इसका रेशियो निकालना है ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को लिखना होगा ट्वेंटी लैख इसवन लैख फिफ्टी थाउजेंड इज टू ट्वेल्व लैख फिफ्टी थाउजेंड अगर इस तरह से आप लोगों को रेशियो निकालना हो तो फाइनल एट इस टू सॉरी एट इस टू थ्री इस टू फाइव इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को रेशियो मिल जाएगा ठीक है इतने के आठ जेम तिर जेम पांच नो रेशियो मर से तो ये रेशियो में आप लोगों को क्या करना है करना है तो जॉइंट एक्सपेंसेस कितने दिए गए टोटल है सिक्सटीन लाख रुपीस के ठीक है तो वो इसमें डिस्ट्रीब्यूट करना है यानी कि सिक्सटीन लेख इंटू एट डिवाइडेड बाय ये तीनों का टोटल करना है ठीक है तो ए में आप लोगों को यहाँ पे एट लेख मिल जाएगा ये आप लोगों को लेस करना है ठीक है उसके बाद बी में आप लोगों को थ्री लेख मिल जाएगा और रिमेनिंग जो भी बचेगा फाइव लेख वो हो जाएगा सी के लिए तो यहाँ पे वो एक्सपेंस आप लोगों को लेस करने हैं तो फाइनल आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा प्रॉफिट ठीक है ये जो फर्स्ट आप लोगों को बोला गया था उसका ही हम लोगों ने यहाँ पे कैलकुलेशन किया है ठीक है पूरे का पूरा सम का कैलकुलेशन अभी नहीं किया है तो प्रॉफिट यहाँ पे कितना आएगा ट्वेल्व लैख ए का आएगा ठीक है उसके बाद यहाँ पे बी का आएगा फोर लैखी सॉरी फोर लैख फिफ्टी थाउजेंड और सी का आएगा सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड और टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर लैख ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को प्रॉफिट फाइन करना था देन उसके बाद यहाँ पे आगे आप लोगों को सेकंड नंबर का क्या बोला गया है तो अपोर्सन द अपोर्शन द ज्वाइंट कॉस्ट दे दे ऑफ देयर बेसिस ऑफ वेटेज एवरेज मेथड allocated weight of 4:4:2 to, to, to product abc respectively એટલે કે વિજેતીમાં આપેલું છે કે અ બ ક એકમ નાનુક્રમે 4 જમ 4 જમ 2 ના ભાર આપી ભારિત સરેરાશ પદ્ધતિ મુજબ સંયુક્ત ખર્ચાની ફાળવણી કરો ઠીક છે તો इसका यहां पे स्टेटमेंट आप लोगों को बनाना होगा तो यहां पे इस तरह से आप लोगों को ड्रा कर देना है देन उसके बाद फर्स्ट क्या आएगा उसके बाद ए बी एंड सी और फाइनल आएगा टोटल तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को सेल्स लिखना है इसके पहले जो हम लोगों ने किया इस, इसी तरह से करना है फर्स्ट हम लोग लिखेंगे सेल्स तो सेल्स कितना आया था ए का थर्टी लेख आया था ठीक है उसका कैलकुलेशन भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया था बी का यहाँ पे आएगा टेन लेख और सी का आएगा ट्वेंटी लेख ठीक है और फाइनल कितना आएगा तो सिक्सटी लेख आप लोगों को सेल्स मिल जाएगा उसमें से लेस करना होगा यहाँ पे सेपरेट एक्सपेंसेस ठीक है सेपरेट जो प्रोसेस हुआ है लेकिन अलग प्रक्रिया थे तेन, तेना, तेना खर्चे तो उसके यहाँ पे एक्सपेंसेस आप लोगों को ए के दिए गए हैं टेन लैख वो यहाँ पे लेस हो जाएंगे उसके बाद बी के टू लैख फिफ्टी थाउजेंड और उसके बाद सी के सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड आप लोगों को दिए गए हैं और टोटल यहाँ पे ट्वेंटी लैख आंसर आएगा ठीक है तो यानी कि अगर हम लोग माइनस करेंगे तो आप लोगों को मिल जाएगा ट्वेंटी और, ,00, ,00, और लास्ट में कितना आएगा? 40 इस तरह से कर देना है तो वेटेज एवरेज मेथड बोला है ठीक है एटले के भारत सरेराश नफू बोलेलो तो इसके लिए यहाँ पे करना क्या है तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को कितना यहाँ पे यूनिट्स प्रोड्यूस कितना दिया गया एटले की एकमोन उत्पादन कितल आपेलू है तो एक है ए का यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड बी का आएगा फोर्टी थाउजेंड और सी का फिफ्टी थाउजेंड ठीक है इसको आप लोगों को फोर इज टू फोर इज टू टू के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना था ठीक है यानी कि इन फोर आप लोगों को करना है यहाँ पे भी इन फोर और यहाँ पे टू कर देना है तो फाइनल आप लोगों को कितना मिल जाएगा तो टू लैख फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे आंसर आ जाएगा देन उसके बाद यहाँ पे बी में आएगा वन लेख सिक्सटी थाउजेंड और सी में आप लोगों को मिल जाएगा वन लेख ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को कर कर, देना है उसके बाद ये तीनों का रेशियो फाइंड करना है ठीक है किस तरह से हो जाएगा टू लेख फोर्टी थाउजेंड इन लेख सिक्सटी थाउजेंड इज टू वन लेख ठीक है तो यानी कि फाइनल आप लोगों को मिल जाएगा ट्वेल्व इज टू एट इज टू फाइव एटले की बार जेम आठ जेम पांच नड़से उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है तो जो भी सिक्सटीन लेख का जो जॉइंट जो एक्सपेंस आप लोगों को ऊपर दिया गया है ठीक है एटले की जो सोलह लाख नो संयुक्त खर्चा उसको ये रेशियो में आप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देना है ठीक है तो उसके बाद यहाँ अमाउंट कितना आ जाएगा तो सेवन लैख सिक्सटी एट थाउजेंड उसके बाद यहाँ पे बी में कितना आएगा फाइव लैख ट्वेल्व थाउजेंड और उसके बाद थ्री लैख ट्वेंटी थाउजेंड ठीक है और उसके बाद यहाँ पे टोटल कितना है सिक्सटीन लेख लेस कर देना है ठीक है तो इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को कर देना है तो फाइनल आंसर कितना मिल जाएगा प्रॉफिट आएगा ट्वेल्व लैख थर्टी टू थाउजेंड ए का आ जाएगा उसके बाद बी का आएगा टू लेख थर्टी एट थाउजेंड ठीक है और सी का कितना आएगा नाइन लेख थर्टी थाउजेंड और फाइनल टोटल यहाँ पे कितना आएगा ट्वेंटी फोर लेख ठीक है जब भी आप लोगों को वेटेज एवरेज की मेथड से कैलकुलेट करना है तो इस तरह से कैलकुलेट करना होगा